बच्चे को खांसी जुकाम के अंदर क्या खिलाएं? देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट तो जो उसका खाना है वो थोड़ा गर्म हो। वार्म फूड नेजर कंजेशन जो है उसको कम करेगा। नंबर 2, ऐसा खाना जो कि प्रोटीन रिच हो। आप पनीर, अंडा या दाल का उपयोग कर सकते हैं। नंबर 3, विटामिन सी रिच फूड्स। अब विटामिन सी कहाँ मिल रहा है? आंवले के अंदर है, अमरूद के अंदर है, संतरे में है, कीवी फल के अंदर है। और नंबर 4, आप बच्चे के हाइड्रेशन का विशेष ध्यान रखिए। मैं अपने हर वीडियोस में बोलता हूँ, यदि बच्चा बीमार है, खांसी जुकाम है, पानी की मात्रा उसे हर थोड़ी देर में आप उसे पिलाते रहिए। उसका जो म्यूकस है उसको ये पतला करेगा, बच्चे को उसे निकालने में आसानी होगी।